हर हर महादेव। आज हमारे 90 डेज ब्लेंडर लर्निंग चैलेंज का डे 57 है। और जैसे कि मैंने आपसे अपनी प्रीवियस वीडियो में कहा था कि मंडे से लॉन्ग वीडियोस आएंगी, तो आज हमने ये बिल्डिंग का पूरा सीन अपने एनिमेशन के लिए बनाकर रेडी किया है, सिंपली बस कुछ ही मिनट्स और बहुत ही इजी मेथड को फॉलो करके। अगर आप भी इसे बनाना चाहते हैं तो लॉन्ग वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है, आप देख सकते हो।